लेकिन बड़ी सर इंतकाल के बाद मुझे कलकत्ता शिफ्ट करना पड़ा। मेरी स्कूलिंग अलीगढ़ से रही है। बाकी अब आप लोगों के सामने अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद दाऊद जाकर, मैं आर्य भवन का ASP हॉस्टल रूम नंबर 16 में रहता था। मैंने वहाँ पढ़ा, बाकी की तालीम कलकत्ते में आके की वहाँ से वकालत किया और मुझे इस बात की खुशी अलीगढ़ से भले मेरी पूरी तालीम भी हो, लेकिन अपनाना शुरू कर दिया। खास करके जो ब्राह्मण लोग हुआ वो यहाँ पर कानूनन तरीके से इंग्लिश को सरकारी जुबान के तौर पर लागू करने की शुरुआत हो रही थी और उस वक्त जब ये अंग्रेजी जुबान को सरकारी दर्जा अंग्रेजों ने दे दिया और उसको कंपल्सरी एजुकेशन सिस्टम में लागू कर दिया गया कि इंग्लिश हिंदुस्तान का कंपल्सरी एक सब्जेक्ट बन गया। उस वक्त हमारे अंग्रेज के मुखालफत में हमारे उलमा खड़े थे। उलमा ने ये कहा कि अंग्रेजी जुबान सीखना हमारे मदद के खिलाफ है, अंग्रेजी पढ़ना हमारे मदद के लिए जायज नहीं है। उस वक्त तरह तरह का फतवा जारी होने लगा, जिसकी वजह से कि मुसलमान और के लोगों को, मुसलमानों को अंग्रेजी से दूर करने का काम उस वक्त हमारे उलमाओं ने कर दिया। ANU के इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट से ही आए हैं, जो वाइस चांसलर साहब हैं, उनका नाम है प्रोफेसर अशोक मित्तल साहब। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बहुत सेकुलर जगह है और वहाँ हर कौम के लोग, बच्चे भी हैं, टीचर भी हैं। तो अभी जब काम यूनिवर्सिटी में लोगों को, प्रोफेसर को काम आप हुए, तो उन्होंने मुझे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के, सॉरी आगरा यूनिवर्सिटी के सेंट्रल लाइब्रेरी का चीफ लाइब्रेरियन बना दिया। बड़ी जिम्मेदारी, बड़ा लाइब्रेरी, जैसे मौलाना इतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन मौलाना आजाद लाइब्रेरी का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। तो मुझे उन्होंने चीफ लाइब्रेरियन बना दिया। जानते उसका क्राइटेरिया क्या था? उन्होंने अशोक मित्तल साहब ने मुझसे कहा कि अर्शद, तुम जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से आए हो, तुमने बहुत अच्छी लाइब्रेरी देखी है, तुम शायद उस लाइब्रेरी को बेहतर कर दोगे, तुम्हें भी जिम्मेदारी। तो आप तो ऐसी जगह पे हैं जहाँ की मिसालें हर जगह दी जाती हैं, आप उस लाइब्रेरी में बैठने की आदत डालिए। जिन जिन डिसिप्लिन में भी आप हैं, इन whatever discipline you are studying in, excel in that particular field, और आपको देखिए, आप तो कुछ भी बन सकते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी आपको सर सैयद की दुआओं से कहीं भी पहुंचा सकता है। मैं ये कहकर आपकी बातें खत्म करना चाहूंगा। मैंने वक्त ज्यादा लिया, हमारे लोग अंग्रेजी से पीछे होते जाएंगे और उस वक्त जो दूसरे कौम के लोग थे उस वक्त जब सर सैयद अहमद खान इस दुनिया में आए थे, हिंदुस्तान की हालत अंग्रेजों के जंजीरों पर जकड़ी हुई थी। अंग्रेजों के बताए हुए उसूलों, उनके नाफिज किए गए कवानीन पर हिंदुस्तानी अवाम ताश कर लेते थे, अपनी जिंदगी का हर लम्हा बिताते थे। और उसमें से भी सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा मुतासिर थे तो वो मुसलमान थे, हिंदुस्तानी मुसलमान। और हम रवायतों में खोए हुए थे। हिंदुस्तानी मुसलमान रवायतों के पासदारी में लगे हुए थे, लेकिन सर सैयद ने इस रवायत के बगावत में एक शमा को जलाया। उनका मानना यह था कि जब तक मुसलमान अपने रवायती चीजों को छोड़कर मजहबी तहजीब से कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, तब तक हमारी तरक्की मुमकिन नहीं हो सकती। उन्होंने टेक्नोलॉजी को सबसे अव्वल दर्जे की चीज मानी। उन्होंने अव्वल समझा कि जब तक हमने टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं होगा, टेक्निकली हम जब डेवलप नहीं होंगे, तब तक हमारा माशरा, हमारी तहजीब, हमारी सामाजिक और आर्थिक, यानी समाजी और मानसिक पसमानदगी से हम निजात नहीं पा सकते। उन्होंने उस वक्त कहा कि अगर मुसलमान या इस देश का, इस मुल्क का सबसे पसमानदा तरीन तबका मुसलमान अगर तरक्की करना चाहता है, तो उसके एक हाथ में अगर कुरान होगा तो दूसरे हाथ में टेक्नोलॉजी होगी।
अगर हम कुरान शरीफ की तरफ देखें तो कुरान शरीफ की पहली आयत क्या है? कुरान शरीफ की पहली आयत है इकरा। और इकरा के मायने क्या है? इकरा के मायने है पढ़ो, पढ़। इकरा के मायने है पढ़ो। तो पढ़ने के लिए कहा गया है कुरान शरीफ में, उसमें ये नहीं कहा गया कि आप अरबी पढ़ो, उर्दू पढ़ो या इंग्लिश पढ़ो या हिंदी पढ़ो, ये कहीं नहीं कहा गया है। इकरा के मायने सिर्फ पढ़ने से है, आपको पढ़ने के लिए कहा गया है। कोई जुबान को आप पढ़ेंगे, इस जुबान को आप नहीं पढ़ेंगे, ये पूरे कुरान शरीफ में कहीं पर नहीं कहा गया। कुरान शरीफ में सिर्फ जो पहली आयत है वो इकरा, और इकरा के मायने है पढ़ो। तो पढ़ने के लिए कहा गया है। आप दुनिया की कोई भी जुबान पढ़ें, आपको कुरान शरीफ इसकी इजाजत देता है, आप पढ़ें, आप कुछ भी पढ़ें, हिंदी पढ़ें, बंगला पढ़ें, इंग्लिश पढ़ें, उर्दू पढ़ें, अरबी पढ़ें, फारसी पढ़ें, आप सारी जुबान पढ़ सकते हैं। लेकिन उस वक्त हमारे उलमाओं ने अरबी को तवज्जो ज्यादा दी, क्योंकि अरबी इस्लामिक जुबान बन चुका है। लेकिन दूसरी जुबानों को उन्होंने इस्लाम के खिलाफ मान लिया, और जिसका नतीजा यह है कि 200 साल अंग्रेजी की हुकूमत में हम पीछे होते चले गए, हमारी नस्लें पीछे होती चली गई, आज भी उसकी वजह से हम पीछे हैं। आज जाकर हमने अंग्रेजी को अपनाना शुरू किया है। आज हमारे यहाँ जो लोग हैं जिनके अपने बच्चों को आज अंग्रेजी से जोड़ रहे हैं, आज हमारे बच्चे या तालिब इल्म जो है वो अंग्रेजी को अपना रहे हैं। तो ये मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम की अपनी जरूरत है, तभी आज हम एहसास कर रहे हैं। आज एक उलमा भी अपने बच्चे को अंग्रेजी मीडियम में भेजते हैं। आज एक दीनी तालीम रखने वाला भी आज अपने बच्चे को अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाने की ख्वाहिश रखता है, क्योंकि आज उसको कहीं ना कहीं ये समझ में आ रहा है कि ये शायद हमारे साथ गलत हुआ, और इस गलती को सुधारने की कोशिश आज हम लोग कर रहे हैं। लेकिन आज हम काफी पीछे जा रहे हैं, लेकिन पीछे गए हैं, धीरे धीरे तो ये एक सोच है, ये एक रिवोल्यूशन है। रिवोल्यूशन सिर्फ हाथों में झंडा लेकर नहीं किया जा सकता। ये कुछ सियासी पर्चे हाथ में लेकर किसी मुद्दे पर आप नारा लगा दिए तो वही रेवोल्यूशन नहीं है। रेवोल्यूशन आप अपनी सोच के साथ अगर आप उस पर काम करते हुए आगे बढ़ने का जज्बा रखते हैं, तो एक अकेला आदमी भी पूरा इनकलाब ला सकता है, जो सर सैयद अहमद खान साहब ने लाकर दिखा दिया है। नहीं तो आज उनके सैकड़ों पैदाइश के सैकड़ों सालों के बाद भी आज उनको हम लोग यहाँ पर याद नहीं कर रहे होते। उनके लिए पूरे दुनिया में लोग इकट्ठा होकर सर सैयद डे सेलिब्रेशन नहीं कर रहे होते। तो वो एक शख्स थे जिन्होंने अपनी सोच से इनकलाब लाया था, और जो वो सोचे थे उससे वो अटल थे, और हर मुश्किलों का सामना करते हुए वो आगे बढ़ने का जज्बा दिखाते हुए आज उनको मिसाल कायम किए। उस मिसाल के साथ साथ आज उन्होंने जो सीख हमें दी है, वो आज पूरे नस्ल के लिए काम आ रहा है, पूरे मुल्क के लिए काम आ रहा है, पूरे देश के लिए काम आ रहा है। तो आज अगर सर सैयद अहमद खान साहब ने मॉडर्न एजुकेशन के बारे में तब नहीं सोचा होता, आज हमें जो न्यूक्लियर साइंटिस्ट एपीजे अब्दुल कलाम साहब मिले, वो भी शायद हमें नहीं मिले होंगे, या मौलाना अब्दुल कलाम आजाद को मिले, वो भी शायद हमें नहीं मिले होते। आज ऐसी अजीम शख्सियत जो आज हमारे मुल्क में है, जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाने के काम में आ रही है, सरकारी तौर पर हमारे मुल्क को ताकत देने का काम कर रही है। आज हमारे पास डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, जज, आज तरह तरह के टीचर, प्रोफेसर, आज ऐसे बहुत सारे होते पे हमारे लोग हैं जो पूरे मुल्क की खिदमत कर रहे हैं, तालीम की दुनिया में खिदमत कर रहे हैं, सेहत की दुनिया में खिदमत कर रहे हैं, कानून की दुनिया में खिदमत कर रहे हैं। आज आप दुनिया के बिजनेस कारोबार हर जगह आपको मिलेंगे। ये जो शख्सियतें पैदा हुई हैं, ये शख्सियत पैदा करने में सर सैयद अहमद साहब की वो सोच जो आज से सैकड़ों साल पहले आई थी, वही इनकलाब का नतीजा है कि ये सारे लोग आज अगर मैं आपके सामने बात करने की ताकत रखता हूँ, आज आपके सामने मैं खड़े होकर बोल रहा हूँ, तो ये कहीं ना कहीं सर सैयद अहमद खान साहब ने जो बुनियाद रखी थी, उस बुनियाद का ही एक नतीजा है कि मुझे भले स्कूल की तालीम से पढ़ी है, मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मिली हो, मेट्रो सर्कल से, उस स्कूल से मैंने स्कूली तालीम से बातें किया, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने मुझे ये सिखा दिया कि दुनिया में खड़े होकर अपने लिए किस तरह लड़ना होगा और अपने लिए किस तरह बोलना होगा। इलाके में जाकर तुम लोगों के लिए क्या कर सकते हो, ये सोच पैदा कर दी। और ये ताकत, ये जुनून जो आज है, ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का ही है, जिसने इतना कॉन्फिडेंस भर दिया कि मैं जब यहाँ से गया था तो शायद एक इतना मुन्ना बच्चा था जब मैं क्लास 5 में गया था, तो उस वक्त मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं था। सिर्फ 6 साल मुझे वहां रहने का मौका मिला, उस 6-7 साल में इतना कॉन्फिडेंस मुझे भर दिया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने। आज इसी कॉन्फिडेंस के बदौलत में खड़े होकर आज आपके
सबको डिग्री देती है ऐसी बात नहीं। बहुत सारे लोग हैं जो अलीगढ़ गए, मेरे जानने में कैसे कहे लोग कि अलीगढ़ गए, उन्होंने अलीगढ़ में वक्त गुजारा है, वहां के आबो हवा में सांसें ली है, जो शमशान पार्क में चाहिए अड्डा जब तक हम उसका भी मजा लिया है, लोग लिया है। डाइनिंग हॉल में जब हमें स्वीट डिश मिलने की बात आती थी तो उस फ्राइडे कब आएगा उसका हम लोग इंतजार करते थे स्वीट डिश खाने के लिए। तो वो जो माहौल था, वो जो जहां की स्वीट डिश के लिए लालच हमारे अंदर रहना, खाना खाने के लिए डाइनिंग हॉल में दौड़ कर जाना, सरसरी अड्डे में जो डिनर का पार्टी है उसमें दौड़ कर जाना, ये सब जो हम लोगों ने वहां पाया है, सभी को ये मौका मिला होगा जो अलीगढ़ में है। लेकिन सबको अलीगढ़ में डिग्री दी है ऐसी बात नहीं। मैं जो बात कहना चाहता हूँ कि अलीगढ़ में हम सबको मौका दिया, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जो अलीगढ़ गए लेकिन हम अलीगढ़ से डिग्री हासिल करके नहीं आए, या जहां तक हमारी सोच थी वहां तक हम नहीं पहुंच पाए, क्योंकि या तो परेशानी हमारे साथ आ गई, फैमिली प्रॉब्लम्स रहा, या हमारी अपनी कुछ जाति गलतियां नहीं हो, खामियां नहीं हो, जिसकी वजह से हम नहीं ले। लेकिन अगर आपको अलीगढ़ में डिग्री नहीं मिली है ना, तो अगर अलीगढ़ के हवा आपको छूकर गुजर गई हो तो ये यकीन आज आपको भी होगा कि आप अपने आप में कहीं भी खड़े हो, आपको किसी भी महफिल में खड़ा कर दिया जाए तो आपको बोलने में आपको कोई रोक नहीं सकता। बोलने की ताकत आपको ये बहुत बड़ी चीज है, ये नेमत है जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से सर सैयद अहमद खान साहब के हवाले से पूरे दुनिया में जो आज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म जो फैले हुए हैं उनको ये मौका मिल रहा है। आज आप किसी भी मुल्क में चले जाइए, आपको वहां पर अलीगढ़ की पहचान आपको हर जगह मिल जाएगी। और अलीगढ़ से तालीम याफ्ता लोग, अलीगढ़ से जो उनको डिग्री मिली हो ना मिली हो, ऐसे लोग आपको हर काम पे आज मिलेंगे, चाहे वो कारोबार में हो, चाहे वो प्रोफेशनल किसी डिग्री के जरिए हो, किसी जगह पर कोई काम सियासी मुद्दे पर, तो आप देखिए हर जगह लोग आपको मिल रहे। तो ये बहुत बड़ी देन है कि एक आदमी एक रिवोल्यूशन लाए थे, और उस रिवोल्यूशन का नतीजा है कि आज जो हम लोगों ने कहते हैं ना ये जगह अब उठा है, और जो अब यहाँ
गिलानी और उनके साथियों ने ली, मैं उसका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। कि हो सकता है कि इस हॉल में तादाद हमारी कम हो, लेकिन तादाद से कोई भी मुकाम हासिल नहीं किया जा सकता। शुरुआत जरूरी है, अगर आगाज हो तो हम अंजाम तक पहुंच सकते हैं। और आज इसकी